अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं यासिर alkhair गोट फार्मिंग के प्लेटफॉर्म से ये मेरे पास राजन पुरी बकरी है। ये बड़ी बकरी है, प्योर राजन पुरी है और 2 दांत है। इसका पहला सुआ था, ये बच्ची के साथ है। इसकी बच्ची मैं दिखाता हूँ आपको। ये इसकी बच्ची है, प्योर राजनपुरी, पहले सुए से। और ये अभी 2.25 महीने की है। तो व्यूअर्स, ये मेरे पास फॉर सेल है। बड़ी बकरी है, माँ और बच्चा दोनों मेरे पास फॉर सेल हैं। और मेरी डिमांड है 45,000, 45,000 दोनों के। तो ये निगोशिएबल है। अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर मुझे व्हाट्सएप पे कॉल कर लें, मैसेज कर लें। मेरा नंबर है 0316 233 6525, 0316 233 6525। व्हाट्सएप भी इसी नंबर पर है और आप कॉल भी मुझे इस नंबर पे कर सकते हैं। यहाँ कराची में अगर कोई है इंटरेस्टेड तो उसको विज़िट भी मैं करवा सकता हूँ। माशाल्लाह से फुल एक्टिव है, बच्ची भी फुल एक्टिव है और उसकी माँ भी फुल एक्टिव है। और ये पहले सुबह की है। माँ इसकी अभी 2 दांत है। ये भी डेरा गाजी खान से लेकर आया था साथ, ख़ास डेरा गाजी खान से।